मम्मा मम्मा, आप कहाँ चली गई थी? मुझे डर लग रहा था। आपको पता है, मुझे अकेले में बहुत डर लगता है। मेरी बेटी, डर किस बात का? इसमें घबराने वाली कौन सी बात है? आप तो बहादुर बच्ची हो। ये लो दाना खाओ, मैं तो आपके लिए दाना ढूंढने गई थी। नन्ही चिड़िया दाना खाने लग जाती है। चिड़िया चिड़िया, उधर देखो, जंगल में एक गार है। जब बारिश शुरू होगी और तुम्हारा घोंसला टूट जाएगा तो तुम इस गार में आ जाना और जानवरों के साथ सो जाना और इन पेड़ के पत्ते खा लेना। अगर मेरा घर तिनकों का है, आपको इससे क्या अधिकार है? मेरे घर का मजाक उड़ाएंगे जो दूसरों के घर का मजाक उड़ाते हैं, कभी कभी खुद भी मजाक बन जाते हैं। चिड़िया वहाँ से कुछ बोले बगैर उड़ जाती है। मम्मा, आप कहाँ चली गई थी? आपको पता है, मुझे अकेले डर लगता है। और आज मेरी दोस्तें आई थी और वो मेरे तिनकों के घर का मजाक उड़ा रही थी। क्या हम गरीब हैं? अभी गुड़िया चिड़िया और उसके मामा बातें कर ही रही होती हैं कि बारिश आ जाती है। मेरी बेटी, गुड़िया बेटी, अभी बारिश हो रही है, आप यहाँ रुको, मैं कौवे भाई के पास जाती हूँ, शायद वो अपने घर में आपको रख ले। मम्मा चिड़िया बारिश में कौवों के घर जाती है। कौवे भाई, क्या आप कुछ दिनों के लिए मेरी बेटी को अपने घर में रख लेंगे? मैं अपने तिनके जोड़ लूँगी, जब घास खुश्क हो जाएगी तो मैं वापस ले जाऊँगी। इन कौवा और उसकी बेटी उसके बच्चे को रखने से इनकार कर देते हैं। बेटी, मैं आपको एक गार का पता बताती हूँ। जंगल के उस पार एक गार है। आप जब तक बारिश हो रही है वहाँ जाके बैठ जाओ और फिर जब मैं तिनके जोड़ लूँगी तो आपको बुला लूँगी। गुड़िया चिड़िया मामा की बात मान के गार में चली जाती है, लेकिन जब वो गार में जाती है तो उसको एक रोशनी नज़र आती है। गुड़िया चिड़िया उसके पास जाके देखती है तो वो ख़जाना होता है। अरे ये क्या? ये तो बहुत ज़्यादा सोना और हीरे जवाहरात हैं, लेकिन ये मेरे नहीं हैं। पता नहीं किसके हैं। ये किसी की इमानत पड़ी है और मैं इसको हाथ तक नहीं लगाऊंगी। गुड़िया चिड़िया की इतनी प्यारी बातें सुन के एक आवाज़ आती है। छोटी चिड़िया, मैंने तुम्हारी सारी बातें सुन ली हैं। तुम बहुत अच्छी हो। तुम्हें क्या चाहिए बताओ? आप जो भी हो, मुझे सिर्फ एक घर चाहिए। मैं बारिश में भीग जाती हूँ और मेरे मामा भी। आप बस एक घर मुझे दिला दें। ठीक है नन्ही चिड़िया, तुम यहाँ जंगल के बाहर जाओगी तो दाएं तरफ एक घर होगा। तुम और तुम्हारी मामा रह लेना। वाह, ये घर तो कितना सुंदर है और मैं और मेरी मामा अब इस घर में रहेंगी और हमें बारिश की कोई परेशानी नहीं होगी। गुड़िया चिड़िया, आप यहाँ क्या कर रही हो? गुड़िया चिड़िया अपनी मामा को सारी बात बताती है। मामा, इस तरह मुझे खजाना मिला था और वहाँ पे एक आवाज़ आई कि ये घर तुम्हारा है और तुम यहाँ रह सकती हो। अब ये हमारा घर है, अब हम यहाँ रहेंगे मामा, हमें बारिश की कोई टेंशन नहीं।